अलीगढ़ के चर्चित दाऊद खां रेलवे स्टेशन का नाम बदलने की मांग पर अब सियासी और सामाजिक विवाद भी गहराता जा रहा है। हाल ही में अलीगढ़ से सांसद सतीश गौतम द्वारा दिए गए एक बयान में उन्होंने स्टेशन के नाम को कुख्यात अपराधी दाऊद इब्राहिम से जोड़ दिया और इस पर संगठनों और नागरिकों ने कड़ी आपत्ति जताई। इस बयान के खिलाफ लोगों में भारी आक्रोश देखने को मिल रहा है। स्थानीय समाजसेवियों और इतिहासकारों का कहना है कि दाऊद खां स्टेशन का निर्माण 1865 के आसपास हुआ था, जबकि अपराधी दाऊद इब्राहिम का जन्म इसके कई दशक बाद हुआ। ऐसे में दोनों नामों को जोड़ना ऐतिहासिक तथ्यों का खुला अपमान है।